आज आए हुए हम चंडीगढ़ के बर्ड्स पार्क में। यहाँ पर बर्ड की काफ़ी ज़्यादा वैरायटी है। यहाँ पर हमें कई तरह के डक भी देखने को मिलते हैं और हमें यहाँ काफ़ी अच्छी ग्रीनरी देखने को मिली। चैनल पे इसका कंप्लीट वीडियो अवेलेबल है। रिलेटेड वीडियोस के अंदर आप देख सकते हैं कि बर्ड्स की कितनी ज़बरदस्त एक्टिविटीज़ हैं इस वीडियो में। और भी ट्रैवल से रिलेटेड वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को देखना ना भूलें।